तो शुरू करें। चल शुरू कर। स्टार्ट है। ये यार बेइज्जती कराओगे क्या? ऐसे में लाज लगता है थोड़ा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम भूपेंद्र पटेल। स्वागत है आपका भूपेंद्र इलेक्ट्रिकल एंड एक्सपेरिमेंट चैनल पर। दोस्तों मैं आज आपको चम्मच से वाटर हीटर बनाने की विधि बताऊंगा, वो भी पोर्टेबल प्लस सस्ता प्लस अच्छा प्लस टिकाऊ। अरे पगले बस प्लस कर। कुछ ज्यादा प्लस हो गया क्या? चलो ठीक है, इतना भी रहने देते हैं। ठीक है, तो अब आप सोच रहे होंगे भाई चम्मच से अगर हम वाटर हीटर बना देंगे तो फिर खाएंगे किससे, है ना? तो भैया हमारे पास दो दो हाथ, उससे खाया करो यार। चम्मच से कोई खाने वाली चीज है? अगर मान लीजिए आपको चम्मच प्रयोग करना ही है तो मार्केट में और भी उपलब्ध हो जाएंगे छोटे मोटे। फिर छोटे मेरे को जो दूसरा बोल रहा था, तो मैं ये बोल रहा था कि आपको अगर मान लीजिए हाथ से नहीं खाना है तो फिर जेसीपी मंगा लो यार, उससे और बढ़िया रहेगा। बड़ा सा इतना एक ही बार में पूरा पेट फुल हो जाएगा आपका, है ना? और वो नहीं तो फिर भाई मैं कौन सा माना आपको बहुत महंगा चम्मच यूज करने के लिए बोल रहा हूँ। मात्र 10-20 रुपये मिल जाएगा आपको। बहुत पतला वाला यूज करना है, छोटा छोटा, है ना? ठीक है, तो भाई ये तो हो गया चम्मच की बात। अब हमें चाहिए उसके लिए, चलिए खैर छोड़ दिए, हम शुरू करते हैं। ठीक है, बनाना उसी समय बता जाऊंगा क्या क्या चाहिए। ठीक है, चलिए मैं अपने क्या बोलते झोला लेके आया हूँ, उसके लिए झोला से निकालता हूँ मैं सामान। ठीक है, तो देखिए हमको चाहिए क्या बोलते हैं ये चम्मच। देख लीजिए, ध्यान से देखिए चम्मच। आप गौर से देख ही रहे होंगे कितना गंदा दिख रहा है। फिर आप सोचेंगे भाई ये लोग क्या क्या खाते हैं जो इतना गंदा रखें। तो मैं बता दूं आपको, इसे हम खाते नहीं है जी। इसको मैं 2 साल पहले वाटर हीटर बना के इस्तेमाल कर रहा था। तो इस समय क्या सोचा कि यूट्यूब बना रहा हूँ तो भाई इसका भी एक वीडियो डाल दूँ, है ना? अब सोच रहे होंगे कि भाई ये क्या बोलते हैं थंबनेल तो बहुत अच्छा, क्या बोलते हैं बहुत अच्छा चम्मच दिखाए थे। फिर मैं बता दूं आपको भाई, हाथी का दांत दिखाने कुछ और खाने कुछ और होते हैं, है ना? तो बिल्कुल ये वैसा ही है। दिखा मैं अच्छा रहूं, यूज तो भाई इसी को करूंगा मैं। कौन सामान मेरे को इससे खाना है? सिर्फ पानी गर्म तो करना है ना? आप भी ऐसे ही कीजिएगा। तो ये हो गया हमारा चम्मच 2 ठो। ठीक है, और चाहिए हमको 1 ठो लिखो फेंको पेन। देखते हैं झोला में है कि हाँ है। ये चाहिए हमको लिखो फेंको पेन। ऐसे फेंक देना है, आप मत फेंकिएगा। मैं तो फेंक दिया, मेरे पास और है। ठीक है, ये रहा। ठीक है, ये हो गया लिखो फेंको पेन। फेंकना नहीं है आपको। ठीक है, अब बोलोगे भाई लिखो फेंको पेन को हम यूज करेंगे तो फिर लिखेंगे कैसे? बता दे रहा हूँ, इससे आपको क्या बोलते हैं ये पुराना वाला यूज करना है जिसमें स्याही बिल्कुल भी ना हो। ठीक है, और आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चन उठते रहते हैं, इतना मत क्वेश्चन मत उठाइए, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ठीक है, अब ये हो गया 2 ठो। अब हमको चाहिए, रुको निकाल रहा हूँ, मेरे पॉकेट में होगा वो चीज़, रखा तो था इसी में। हाँ ये देखिए, ऐसे छोटे छोटे खुल्लू बुट वाले स्क्रू चाहिए। ठीक है, 4 ठो। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। ये स्क्रू के बारे में ज़्यादा मत सोचिए, ये मात्र आपको मार्केट में 2 रुपये मिल जाएगा, ज़्यादा खर्चा नहीं है। ठीक है, कहाँ से लाएंगे कैसे लाएंगे इतना मत सोचिएगा जी। तो चलिए सबसे पहले मैं बता देता हूँ, आपको इस चम्मच में 3 छेद करने हैं। अरे छेद से मेरे को एक डायलॉग आ दिया गया, वो है ना दबंग का डायलॉग, चम्मच मैं तेरे में इतना छेद करूंगा कि तू कंफ्यूज हो जाएगा कि सांस कहाँ से लिया, और बाकी समझ गए होंगे आप। ठीक है, तो चलिए मैं इसको छेद कैसे करने ये बताता हूँ। पहले हमें एक पेंसिल चाहिए जी। देखते हैं अपने बोला में होगा कि नहीं। पेंसिल तो है। अब पेंसिल से आप एक काम कीजिए, ये देखिए 3 जगह बरोबर ऐसे मिला लीजिए। ठीक है, अब 3 जगह आपको छेद क्या बोलते हैं चिन्ह करना है। जैसे कि एक यहाँ हो गया, एक यहाँ हो गया, एक यहाँ हो गया। सेम वही जगह में इधर भी मिला लीजिए ऐसे टाइप के, ऐसे। हाँ, एक यहाँ हो गया और एक यहाँ हो गया और एक यहाँ हो गया। तो इन तीनों जगह पे हमको छेद करने हैं। कैसे करना है? कील ठोक के। ठीक है, तो मैं छेद करके बता रहा हूँ। ठीक है, तो छेद करने के लिए यहाँ तो भाई जमीन कच्चा है, हमको चाहिए इसके लिए बोसला पासा। ठीक है, आप हथौड़ी भी यूज कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा
आज का ये कार्यस्थल इसी को बना दिए हैं, क्योंकि अभी घर में काम करने लायक उतना क्या बोलते हैं जरूरी काम नहीं है इसमें, है ना। तो ये हो गया, कील से छेद करना है हमको, तो फिर कील भी चाहिए एक ठो। तो ये रहा हमारा कील। तो चलिए हम इसको छेद करके बताते हैं आपको कहाँ कहाँ चिन्ह किए थे। एक यहाँ है ना। तो ऐसे रखिएगा और दे पिटान लगाई इसको। पहले से बता दे रहा हूँ, ये तो पतला है फिर भी इतना मेहनत लग रहा है। अगर आप मोटा यूज कर लोगे ना तो फिर आप कंफ्यूज हो जाएगा भाई आप कहाँ को छेद करें इसके। ये देखिए, ये हो गया छेद। बिल्कुल ऐसे ही मैं आपको और छेद करके बता रहा हूँ सीधा, तब तक के लिए मैं स्किप कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे कील मार मार के इसको जोरदार ठोक ठोक के ऐसे छेद कर लिए, ठीक है। छेद इतना होना चाहिए कि जिससे हमारा जो स्क्रू है वो यहाँ पार हो जाए, ठीक है। अब हमें क्या करना है, जो पेन है ना इसको 2 टुकड़ा करना है। पहले कैसे टुकड़ा करना है बता रहा हूँ नापने के लिए। जो हमारा स्क्रू है उसको ऐसे नाप लेना, ठीक है। उसके जस्ट डबल, यानी कि जैसे यहाँ आ गया तो यहाँ से एक और आ गया, यानी कि हो गया डबल। उससे और 2 mm आगे, उससे और 2 mm आगे में टुकड़े कर देना है। जैसे कि हमने क्या किया, जस्ट यानी कि स्क्रू के डबल साइज में दोनों 2 ठो क्या बोलते हैं इसको, हाँ याद कीजिए तो, हाँ लिखो फेंको पेन को काट दिया, है ना। अब देख रहे हो भाई अलग कलर है क्या क्या। तो भाई वो नया था, अपना 3 रुपये खर्चा बचाया मैं। अरे पुराना था, इससे क्या बोलते हैं थोड़ा खराबी मेरे हाथ में कम भी लगा, पुराना है इसलिए। वो नया था उसमें ज़्यादा मेरा हाथ खराब हो जाता है ना। तो देखिए इस प्रकार व्यवस्थित कर देना है। और इधर देखिए, मैं बोला था ना दे पिटान पीटे कह के बोला था शायद, ऐसा तो पीट दिया मैं इसको, बेचारा रो पड़ा ये। अब हमको क्या करना है, ये तो ऐसा तैयार कर लेना है आपको भी, बीचों बीच यानी कि ऐसे, यानी कि इसको अगर टाइट कर लेना, ठीक है। जो जैसे भी करना है यार। फिर ये वायर जो है ना उसको यहाँ घुसा देना अच्छे से, और पूरा अच्छा से इसको ऐसे लपेट देना। फिर क्या है, हो गया हमारा वाटर हीटर तैयार। ये ऐसा हो गया हमारा वाटर हीटर तैयार, है ना। अब इसको हम घर में जाकर परीक्षण करेंगे भाई, यहाँ तो नहीं हो सकता। दोस्तों हम घर पर पहुंच गए हैं। अब ये देखिए शुरू कर दिया। जब भी आप वाटर हीटर इस्तेमाल कर रहे हो फ्यूज ज़रूर लगाना, तथा जब भी ये यूज में हो छूना मत, नहीं तो शॉक लगेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं ये वाटर हीटर टेस्टिंग। ये देखिए मैंने पूरा फिट करके रखा है। अब मैं इस स्विच को ऑफ करता हूँ। ये ऑफ हो गया। अब देखिए कमाल, ये देखिए गर्म होना शुरू हो गया सीधा। ये देखिए मस्त काम कर रही है ना। मेरे ख्याल से देख के तो लग रहा है जल्दी ही पानी गर्म कर देगा ये। तो आप भी ऐसा बना सकते हैं, बना लीजिएगा, ठीक है। तो मैं इतने में ही अपना क्या बोलते हैं वीडियो को देता हूँ विराम। तो अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और सब्सक्राइब वगैरह अपना आप मन है आपका। अगर वीडियो अच्छा लगा तो फिर बेल नोटिफिकेशन और सब चीज़ जो करना है कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, अगले वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।